हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज का वीडियो में दिखाएंगे मैरिट का, ये सिंगर और मैरिट जो कंपनी होता है उसका ये पाती स्टैंड निकला है अभी। ये बहुत बढ़िया क्वालिटी लगा मेरे को। इसका जो व्हील है वो भी भारी बहुत है और अंदर 8-10 बियरिंग है पूरा राउंड करके। इसका बियरिंग कभी भी ख़राब नहीं होगा लगता है, इतना बियरिंग दिया गया है। और पादानी भी बहुत चौड़ा है तो इसको चला के भी आराम बहुत है और पूरा तगड़ा किया है स्टैंड को और एकदम फ्री है। दूसरा जितना भी पाती स्टैंड आता है इस कैटेगरी में सबका बाब है। और ये अगर इस तरह से क्वालिटी मेंटेन करके रखा सिंगर मैरिट कंपनी ने तो कास्टिंग स्टैंड आदमी खरीदना बंद कर देगा। मैं इसको फिटिंग करके अभी देखा, बहुत बढ़िया है। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल।